हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू हेल्थ क्लासेस। आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे कि दमा अस्थमा की दिक्कत जो होती है वो क्यों होती है और एक ऐसा घरेलू नुस्खा आपके साथ शेयर करेंगे जिसके इस्तेमाल से पुराने दमा, अस्थमा, साइनस की समस्या को आप जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। आज के इस एपिसोड में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करें और इसे औरों के साथ भी शेयर करें ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिले। नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड डाइटिशियन और एक नेचुरोपैथ। आज आपके साथ कुछ ऐसे नुस्खे शेयर करूंगी जो कि आपको अस्थमा की समस्या में या साइनस की दिक्कत में काफ़ी लाभ देंगे। लेकिन उससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि अस्थमा या दमा की समस्या हमें क्यों होती है। इसके कुछ ऐसे कारण हम जानेंगे जिसको हम बहुत आसानी से क्योर कर सकते हैं। इसके कुछ ऐसे कारणों के बारे में हम जानेंगे जिससे बचाव करना बहुत ही आसान हो जाता है। सबसे पहले ये समझते हैं कि दमा किसे कहते हैं। जब हमारे शरीर में वायुपथ यानी कि वायु का प्रभाव फेफड़ों की तरफ ज़्यादा बढ़ जाता है और वो हमारी मांसपेशियों को कसने लगता है, जिसकी वजह से ऑक्सीजन के आने जाने की जो प्रक्रिया है उसमें बाधा उत्पन्न होती है। इसी स्टेज को हम दमा कहते हैं। यानी कि सांस ठीक से ना आना, सांस फूलना या छोटा मोटा काम करने के बाद तुरंत सांस फूल जाना, ये कुछ ऐसे इसके लक्षण देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन कंडीशन यही होती है कि जब भी ऑक्सीजन हमारे शरीर में ठीक तरीके से नहीं पहुंचेगी, हमें सफोकेशन फील होगा, हमें घुटन महसूस होगी, उस स्थिति को दमा कहा जाता है। चलिए अब समझते हैं कि इसके कारण क्या होते हैं। कई बार लोगों को धूल से एलर्जी होती है या फिर अगर बहुत शुष्क इलाके में आप रहते हैं, रूखी जगह पर रहते हैं जहां का वायु जो है वो बहुत शुष्क है, तो ऐसे में भी आपको दमा या अस्थमा होने की समस्या हो सकती है। कई बार ये समस्या आनुवंशिक भी होती है, लेकिन ये कुछ ही केसेस में देखने के लिए मिलता है। कई बार आप ऐसी जगह पर जहाँ रहते हैं जहाँ पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, सांस खुलकर नहीं आती है, या बहुत ज़्यादा फैक्ट्री वगैरह हैं जिससे निकलने वाला जो पोल्यूशन है वो धीरे धीरे करके एनवायरनमेंट में जाने के साथ साथ आपके शरीर के अंदर भी जाता है, जिसकी वजह से ये दिक्कत आपको हो सकती है। कई बार प्रेगनेंसी में जो महिलाएं रहती हैं, गर्भावस्था में, उन्हें भी ये समस्या देखने के लिए मिल जाती है, क्योंकि जब एक नवजात शिशु उनके शरीर के अंदर रहता है तो बहुत सारी ऐसी दिक्कतें होती हैं, सांस फूलने लगती है या कई सारी ऐसी समस्याएं शरीर के अंदर, या कई सारे हार्मोन्स ऐसे जनरेट होते हैं जिसकी वजह से कई बार ये समस्या गर्भावस्था में देखने के लिए मिल जाती है। जो लोग बहुत अधिक मात्रा में धूम्रपान करते हैं या शराब पीते हैं, ऐसे लोगों को भी ये समस्या बहुत आसानी से देखने के लिए मिलती है। अगर आपको बहुत लंबे समय से कोई किसी तरह की एलर्जी है या फिर आपको छींकें आती हैं और ये लंबे समय से है, इसके लिए आप किसी तरह का कोई ट्रीटमेंट नहीं ले रहे हैं, तो ये समस्या भी धीरे धीरे करके आगे जा करके आपकी समस्या को बढ़ा सकती है, इसे दमा या अस्थमा का रूप दे सकती है। तो ऐसे में जरूरी है कि अगर आपको कोई छोटी बड़ी कैसी भी एलर्जी है तो आप डॉक्टर से संपर्क जरूर करें और उसे जड़ से खत्म करने की कोशिश करें ताकि वो एक बड़ी बीमारी का रूप ना ले सके। तो ये तो इसके कुछ कारण हैं, यानी कि अगर आप पॉल्यूशन में रहते हैं या फिर बहुत ज़्यादा ऐसा तला भुना खाना खाते हैं जो कि हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं है, जो कि हमारी नसों में, हमारे फेफड़ों में जा करके किसी न किसी तरह का ब्लॉकेज देता है, या फिर आप बहुत अधिक धूम्रपान करते हैं, तो ये कुछ कारण है जिसकी वजह से दमा या अस्थमा की दिक्कत हो जाती है। चलिए अब आपको बताते हैं कि इससे बचाव कैसे कर सकते हैं। तो अगर आपको दमा या अस्थमा की समस्या है तो ऐसे में आप ज़रूर कोशिश करें, जब भी घर के बाहर निकलें तो एक कॉटन का मास्क जो है वो अपने मुंह पर ज़रूर लगाएं। इससे आपको काफ़ी राहत मिलती है, बाहर के पोल्यूशन से आप बचे रह सकते हैं। दूसरा है, ठंडी चीज़ें जितनी भी हैं, चाहे वो फ्रिज की रखी हुई हैं या तासीर में ठंडी चीज़ें हैं, उनका आपको परहेज़ करना चाहिए, क्योंकि जब भी आप ठंडा खाएंगे आपकी ये समस्या कई गुना बढ़ जाती है। तो फ्रिज की चीज़ों का इस्तेमाल आपने नहीं करना है, ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, या जो चीज़ें तासीर में ठंडी है उनका सेवन आपको बिल्कुल नहीं करना है। जिन्हें भी दमा या अस्थमा की दिक्कत है उन लोगों को ज़्यादा मिर्ची, मसाले या तला भुना खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि ऐसा खाना कई बार गले में ड्राई कफ जमा करने लग जाता है, जिसकी वजह से आपकी ये समस्या कई गुना बढ़ सकती है। जिन लोगों को भी दमा या अस्थमा की दिक्कत है उन्हें कोई भी हैवी एक्सरसाइज नहीं करनी चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा तेज नहीं दौड़ना चाहिए या बहुत ज़्यादा कोई हैवी काम नहीं करना चाहिए, कोई ऐसा योगा या प्राणायाम नहीं करना चाहिए जिसमें सांसों का आवागमन बहुत ज़्यादा करना पड़ता हो। तो ऐसी चीज़ों से भी आपको बचना चाहिए। अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी होती है या छींकें आती हैं तो ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। ये तो आप कुछ इससे बचाव कर सकते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं एक ऐसा घरेलू नुस्खा जिसके इस्तेमाल से आप इस समस्या को काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, आंकड़े का पेड़ आपने बहुत आसानी से देखा होगा। आंकड़ा जिसे आग का पेड़ भी कहा जाता है,
बहुत आसानी से सड़क के किनारे आपको खड़ा हुआ मिल जाएगा। तो यहाँ पे क्या करना है, आपने आंकड़े का जो पेड़ होता है इसे जड़ से अखोड़ लेना है। आपने जड़ से अखोड़ने के बाद इसकी जो जड़ होती है उसे काट लेना है, यानी कि इतना हिस्सा जड़ के नीचे का आपने काट लेना है। इसे अच्छे से पानी से धुलकर साफ कर लें, बिल्कुल साफ कर लें। इसमें मिट्टी किसी तरीके की नहीं होनी चाहिए। चाहे तो आप क्या करें, इसे लगभग 2 या 3 घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दें। इससे क्या होगा, मिट्टी अपने आप ही जड़ से निकल जाती है। और अच्छे से रगड़ कर साफ कर लें। इसके बाद ये जो जड़ है इसके छिलके को आप उतार लीजिएगा। ये जो छिलका आप उतार कर तैयार करेंगे, इसे आपने थोड़े दिन के लिए यानी कि 2 से 3 दिन के लिए धूप में सुखाना है और उसके बाद छाया में सुखाना है। ध्यान रखें, बिल्कुल बढ़िया तरीके से जब तक ना सूख जाए तब तक प्रयोग में नहीं लाना है। तो जब ये अच्छे से सूख जाता है उसके बाद जितना ये आपने सुखा करके इसका छिलका तैयार किया है उतनी ही बराबर मात्रा के अंदर आपको यहाँ पर अजवाइन लेनी है। दोनों चीज़ों को मिला करके आपने पीस लेना है, यानी कि जो भी छाल निकाल करके आपने ली है आग की जड़ की, उसको आप तोल लीजिए। जितनी भी मात्रा उसकी है उसके हिसाब से उसी के बराबर मात्रा में अपने अजवाइन को लेकर के पीस करके दोनों का पाउडर बना लेना है। अब इसमें अपने स्वाद अनुसार 2 या 3 चुटकी आप इसमें डाल लीजिए सेंधा नमक। अच्छे से मिलाकर किसी कांच की शीशी में आपने इसको भर के रख लेना है। अब आपने क्या करना है, इसमें से 2 चुटकी आपने रोजाना सुबह गुनगुने पानी के साथ लेना है और लगातार इस औषधि को 3 महीने तक लेना है। यकीन मानिए, पुराने से पुराना दमा, अस्थमा की समस्या, साइनस का प्रॉब्लम, ये गले से जुड़ी हुई जितनी भी दिक्कतें होती हैं या फेफड़ों में जितना भी कफ इकट्ठा रहता है, ये सारी समस्या इस नुस्खे के साथ जड़ से खत्म हो जाती है। लेकिन यही आपको बता दें, अगर आपकी समस्या काफी गंभीर है, उसके लिए आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं, तो ऐसे में अपने डॉक्टर की सलाह के साथ ही इस नुस्खे का सेवन करें। हालांकि ये सभी के लिए काफी फायदेमंद है और आयुर्वेदिक औषधियों का कोई खास साइड इफेक्ट भी नहीं होता है, लेकिन फिर भी अपने डॉक्टर से एक बार परामर्श जरूर ले लें। गर्भावस्था में इस नुस्खे को नहीं करना है और अगर बहुत लंबे समय से कोई दवाइयां ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर की सलाह के साथ ही इसका सेवन करें। हालांकि अगर आपको किसी तरह की कोई छोटी मोटी एलर्जी है या फिर आप कोई दवाइयां नहीं ले रहे हैं और इस नुस्खे को ट्राई करना चाहते हैं तो आप इसे आसानी से ट्राई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो, जानकारी पसंद आई हो तो सभी के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे किसी नए एपिसोड में, किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए टॉपिक के साथ। और अगर आप भी हमसे किसी टॉपिक पर जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए चलते हैं एक कदम सेहत की ओर। नमस्कार।